I'm very excited. The girls are lovely. I've met them when, you know, I've seen them backstage and I've met them. They're lovely and I'm looking forward to the entire judging process. And what will be the criteria of judging? The confidence with which they carry themselves, their overall experience, the whole overall aura with which, you know, they are conducting each round. There are four different rounds and there are different things expected out of each round. So on that, and also about all on their intelligence, how well they answer the questions that are asked to them. So I think an overall personality of each girl is what we'll be using to judge. So people who aren't so tall generally don't get an opportunity, and here they have selected girls who aren't, all of them aren't. So that's nice. So they'll get, all these pageants are good because, you know, they give a lot of confidence to all the girls who get selected. And it gives them an opportunity to come into Mumbai, and then God knows, you know, which doors will open with for them and where they'll reach. Hey, your lecture channel about your new collections. Yes, so I'm working on about 5 new collections. I'm launching them on the 7th of Jan. I have a very big show happening in Sahara Star. All of you all please come. It's called the Archana Kocher Show. And we are, through that show, raising money to do 100 pediatric heart surgeries at Kokila Behen Hospital. It's done by the Rotary Club of India. And I'm really looking forward to that show. And I'm really looking forward to launching my 5 new collections at that show. Thank you.
Well, actually, I was called by Khushi Ji, the editor of Perfect Woman, to come anchor the beauty pageant. And I had a lot of fun anchoring. But there's something that I've been working on for the past 5 years, and that is my upcoming music video, my song, Hotter Than You. And today is my first performance where you're going to actually hear the whole song. I have put out teasers, released teasers on my YouTube channel, Pooja Mishra Original. Char teasers hamare release ho chuke hai, aur gana January mein aane wala hai. But today is when the media is going to actually hear my hard work of 5 years. Would you believe it? Is gaane ko humne 100 baar rewrite kiya, kitni baar recompose kiya, aur aaj ye finally aap sab ke saamne unveil hone wala hai. So I'm extremely excited, and it's also my first performance with the song on stage. So I hope you all like it, because we work very, very hard. अच्छा, इसके अलावा टीजर आ चुका है, तो किस तरह के कॉम्प्लीमेंट मिल रहे हैं टीजर को लेकर? वेल, एक्चुअली मैंने अपनी पूरी बॉडी को ट्रांसफॉर्म किया है इस गाने के लिए, और इट्स टेकन अ लॉन्ग टाइम टू डू दैट. इट्स टेकन ऑलमोस्ट 3 months, यू नो, एंड इन द मिडल ऑफ इट ऑल आई हैड अ लिगमेंट टेयर इन माई फुट. तो प्लास्टर लगा हुआ था, तो उसे लेके भी मैं जिम जाती थी. आई डिडंट गिव अप ऑन माय सेल्फ, आई डिडंट गिव अप ऑन माय बॉडी, आई डिडंट गिव अप ऑन माय सॉन्ग. एंड बहुत हार्डशिप्स फेस करके, ये सब हमने टीजर में दिखाया भी है. एंड देन वी हैव डन वेरी नाइस फिटिंग्स, बिकॉज अ वेरी हाई फैशन वीडियो, और डांस रिहर्सल्स भी हमारी चल रही है 1 महीने से. सो वी आर वेरी एक्साइटेड, एंड टीजर्स का रिस्पॉन्स फैबुलस रहा है. द व्यूज हैव लाइक बीन शूटिंग अप बाय द डे. आई थिंक पहले दिन ही वी गॉट सम 13,000 व्यूज ऑन ईच ऑफ द टीजर्स. सो आई एम वेरी हार्टन्ड बाय एवरीबडीज रिस्पॉन्स, एंड आई होप यू ऑल लाइक द सॉन्ग एंड सिंग इट, यू नो. क्योंकि ये गाना जब हम बोलते हैं हॉटर देन यू, तो सबके दिमाग में आता है हॉटर देन हु. वेल, hotter than all the problems of life. ये गाना इसीलिए बनाया गया है कि जब आदमी थक हार के घर आए, and he listens to the song, he gets totally energized to go out and conquer the world. You know, क्योंकि हम सबकी personal struggles रहती है जिसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता, and that's okay, that's all right. But then I as an individual and my production house, Pooja Mishra Productions, is here to spread joy and to bring a smile on everybody's face. You know, मेरी जिंदगी में करीब काफ़ी सालों तक आई वॉज फ्रोजन. आई वॉज नॉट अलाउड टू गो आउट, पार्टी, हैव फन, इन्जॉय माई लाइफ. उसीलिए हमने ये गाना बनाया है कि इसे सुन के लोग अपनी जिंदगी पूरी तरह से जी पाएं. क्योंकि शायद मुझे पता है कि कैसी घुटन महसूस होती है, हाउ सफोकेटेड यू फील इफ यू आर नॉट अलाउड टू लिव योर लाइफ टू द फुलेस्ट. एंड दैट्स वाई दिस सॉन्ग, हॉरर देन यू, हॉरर देन ऑल द प्रॉब्लम्स ऑफ लाइफ, hotter than all the tragedies that I've had to face, and that's why I'm still standing here strong, giving it my all. जो वीडियो बना है, ये वीडियो की थीम भी यही कुछ है या कुछ अलग है? नहीं, वीडियो की थीम मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी, क्योंकि वीडियो हम रिलीज कर रहे हैं जनवरी में, एंड व्हेन इट्स रिलीज वील हैव एन इवेंट राइट हियर इन बॉम्बे, और आप सबको इन्वाइट किया जाएगा. बट द वीडियो इज वेरी सेक्सी, इट्स वेरी ग्लैमरस, एंड वी मेड इट विद अ लॉट ऑफ पैशन, यू नो. तो जब बन के आएगा, आई एम श्योर इट्स गोना बी नथिंग लेस देन अ वॉल्केनिक इरप्शन. क्योंकि मेरी मेहनत लावा की तरह 5 years से हैज़ बीन बबलिंग अंडर. सो व्हेन इट्स फाइनली रिलीज, आई वुड इमेजिन इट बी नथिंग शॉर्ट ऑफ अ वॉल्केनिक इरप्शन. अच्छा, इसके अलावा बिग बॉस चल रहा है, बिग बॉस ने आपको बहुत बड़ा एक्सपोजर दिया है, तो इस साल के बिग बॉस में कौन सा आपका फेवरेट कंटेस्टेंट है और क्यों? वेल, एक्चुअली बिग बॉस के साथ मेरा बहुत ही लव हेट रैपो रहा है, और इट वॉज एन एक्सपीरियंस. आई वुडन्ट से कि मैं वहाँ जाके मैंने कुछ नहीं सीखा, मैंने काफ़ी कुछ सीखा. बट एज ऑफ नाउ, यू नो, बिकॉज ऑफ माई हेक्टिक स्केड्यूल, आई एम नॉट बीन एबल टू फॉलो दिस सीजन ऑफ बिग बॉस. बट हाँ, देर इज वन मैन दिस सीजन हु एवरीबडी लव्स टू हेट, ओम, राइट. सो आई थिंक वो काफ़ी स्टैंड आउट कर रहे हैं और सब कंटेस्टेंट्स के सामने. So I think he should be there till the finals. अच्छा, song भी आ रहा है, तो song को promote करने के लिए Big Boss जाना चाहेंगे आप? तो आप वो सलमान खान से पूछिए ना कि उन्हें क्या problem है मुझसे. What's his problem with me? I've been an ardent fan. मैंने अपने, मैं तो बहुत ही छोटी इंसान हूँ compared to him. I'm a very small personality. पर मैंने हर तरीके से उन्हें support किया है, blogs के through, tweet करके. But somehow and somewhere I feel that he's prejudiced and biased against me. और ये कुछ बीच के लोग हैं
जो उन्हें ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में लेके आए हैं. सो डोंट यू थिंक इट्स मैच्योरिटी टू अंडरस्टैंड दैट एंड फाइंड अ सोल्यूशन? आप मुझसे क्यों पूछ रहे हो? यू नो आई एम नोबडी, ही इज एवरीथिंग, सो गो एंड आस्क हिम, डोंट आस्क मी. सलमान तो सबके हैं, आई डोंट नो, कोई तो बीच में है जिसकी वजह से वो मुझसे बात करना पसंद नहीं करते, और वो कौन है आप उनसे ही पूछिए तो बेटर रहेगा. 31st के लिए हम पुणे में एक बहुत ही अच्छा शो करने वाले हैं, कोरेगांव पार्क में, फॉर एन ऑडियंस ऑफ 5 to 10,000 पीपल, एंड आई एम वेरी एक्साइटेड क्योंकि वो मेरा सेकेंड परफॉर्मेंस होगा इस गाने को लेके. और इस गाने में मुझे कई लोगों ने सपोर्ट किया है, हमारे रैपर अमन हान जी, हमारे कोरियोग्राफर दर्शन, जिनका अनडाइंग फेथ रहा है और इक्वली पैशनेट रहे हैं हमारे प्रोजेक्ट को लेके. सो आई लाइक टू थैंक देम. थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट.